तो दोस्तों स्नीज करना, छींकना एक बहुत ही कॉमन चीज है। दोस्तों स्नीज करने पर बाहर से आने वाली अनवेलकम पार्टिकल्स को बॉडी से बाहर निकाल देती है और वही जर्म्स जब हमारे शरीर से बाहर आती है उसकी स्पीड होती है लगभग 100 किलोमीटर पर आवर। दोस्तों क्या होगा अगर यही छींकना आपकी जान ले ले तो? दोस्तों अगर आप छींक को रोकते हो उसके प्रेशर की वजह से आपके कान का ईयर ड्रम्स रैप्चर हो सकते हैं और अगर आप बहुत ही जोर से छींकते हैं तो आपकी रीप में फ्रैक्चर भी आ सकती है। तो ऐसी और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक करें। धन्यवाद।